पल मेरे हो, कल शायद ये आलम न रहे। कुछ ऐसा हो तुम ना रहो, कुछ ऐसा हो हम न रहे। ये रास्ते अलग हो जाए, चलते चलते हम खो जाए। मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। इस चाहत में मर जाऊँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। मैं फिर भी तुमको चाहूँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। इस चाहत में मर जाऊँगा, मैं फिर भी तुमको चाहूँगा। करतार सिंह ऐसे जरूरी हो मुझको।
उधर से रास्ते अच्छा ये डॉज खेलते हैं इन आउट भी होता ना ये वाले ये तो रेडी भी हो गए हैं। 102 कमरे ये नंबर वेरी गुड। इनका रास्ता हाँ ये वाला ये रहा हाँ हाँ ये रहा बहुत ही बढ़िया बनेगा भाई। अल्टीमेट व्यू और अच्छी सिटिंग पॉइंट बने हैं ऊपर टॉप पे उधर फ्रंट से है रास्ता चलो भी दिखाओ एक बार।
बारबेक्यू तभी चलाते हैं अगर 12-15 लोगों की बुकिंग हो वहाँ पे। इससे पहले बुकिंग होती है हाँ जी, हाँ जी। तब चलता है वो। मेन एरिया ये है हमारा, यहाँ की ब्यूटी और जो लुक है ये सबसे डिफरेंट रहेगा। काफ़ी सारी कैटेगरी फ्लावर ये भी शुरू कर दिया गेम। फैमिली गेम्स वगैरह जो है। हाँ भाई।
और नींबू भैया दो नींबू भैया हो गया